स्नीज यानी छींक। हर कोई छींकता है। कुछ लोग थोड़ा तेज छींकते हैं तो कुछ थोड़ा धीरे। लेकिन क्या छींकते समय दिल की धड़कन रुक जाती है? कुछ लोगों का तो यहाँ तक मानना है कि छींकते समय आप थोड़ी देर के लिए मर जाते हैं। ये थोड़ा अजीब है। चलिए मैं बताता हूँ। लेकिन इससे पहले लेट्स रोल द इंट्रो। स्नीजिंग एक मैकेनिज्म होता है, यानी एक तंत्र होता है जिसका उपयोग आपका शरीर नाक साफ करने के लिए करता है। एक छींक आपके शरीर पर होने वाले बैक्टीरिया के खिलाफ पहला बचाव है। लेकिन क्या आपका दिल छींकते समय काम करना बंद कर देता है? जी नहीं, यह केवल एक मिथ है। दरअसल जब हम छींकते हैं तो हमारी चेस्ट में थोड़ी देर के लिए काफी प्रेशर बनता है। हो सकता है इसी प्रेशर के कारण हमारे हार्ट में ब्लड का फ्लो और हार्ट रेट कुछ मिली सेकेंड्स के लिए स्लो हो जाए। लेकिन इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि इससे हमारा हार्ट धड़कना बंद कर देता है, या कहें तो हमारा दिल कुछ सेकंड्स के लिए रुक जाता है। हमारे हार्ट में इनबिल्ट पेसमेकर होता है जिसका काम हार्ट को कॉन्टिन्यूस बेस पर इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल्स भेजने का होता है, जिससे हमारी हार्ट बीट मेंटेन रहती है। और इन्हीं कॉन्टिन्यूस इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल्स मिलने की वजह से हमारा हार्ट धड़कता रहता है, जिसका छींकने से कोई लेना देना नहीं है। अगर अब आपसे कोई पूछे कि छींकते समय क्या आपका हार्ट रुक जाता है, तो आपका जवाब होना चाहिए जी नहीं।